everyone. So today we will going to start the new chapter and the name of the chapter is The Great Mountain. So let's begin the chapter. Chapter 2, The Great Mountain, Value Talk. Being trustworthy is one of the important qualities of a good friend. A true friend will not betray you, disregard your limits or make you question yourself. They may support you when they are able to, try to remain open in communication and stick to their word. तो ट्रस्टवर्दी होना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वालिटी है एक अच्छे दोस्त की। एक अच्छा सही फ्रेंड कभी तुम्हें बेट्रे नहीं करेगा, कभी तुम लिमिट्स को डिसरिगार्ड नहीं करेगा और नहीं कभी क्वेश्चन करेगा। वो हमेशा तुम्हें सपोर्ट करेगा जब भी उसका वो कोशिश कर सकेगा, जब भी वो कर पाएगा विल ऑलवेज गोइंग टू हेल्प यू और हमेशा तुमसे कम्युनिकेशन में ओपन रहेगा और जो कहेगा उस पर स्टिक रहेगा। लेट्स रीड द स्टोरी। There was a great mountain which was so high that it might have been the highest mountain in the whole world. एक great mountain था जो बहुत ही ज़्यादा high था and it might have been ये बहुत ही highest mountain पूरे world में है। Therefore it had very few mountain friends, only large and fluffy clouds reached its summit. तो बहुत कम ही mountain friends होते हैं जिसमें बड़े बड़े जो fluffy से clouds होते हैं वो उसकी ऊंचाइयों तक पहुँच पाते हैं। They would reach the peak in their fluffy and snowy whiteness. तो वो अपनी snowy और fluffy whiteness में उनकी चोटी तक पहुंच पाते हैं। It felt like they tickled the mountain. वो ऐसा लगता है कि जैसे उसको ना हल्की सी tickling कर रहे हैं mountain को। The clouds would burst into laughter and sometimes they would even laugh so hard that they would cry and then it would rain over the earth below. ऐसा फील होता था the clouds ऐसे हंसते थे जोर जोर से और कई बार वो ऐसे हंसते थे, इतना ज़्यादा हंसते थे कि वो हंसते हंसते उनको आंसू आ जाते थे एंड फिर बारिश आ जाती थी और नीचे अर्थ पर। They began to live together happily and they were fond of each other. तो वो एक साथ जो है वो बहुत खुशी से रहने लगे और they were very much वो एक दूसरे से they are very much fond of. One hot summer the sun shone so brightly that for several days there was not a single small cloud in the sky. अब एक गर्मियों का दिन है कि इतना तेज सूरज चमक रहा था, बहुत दिन तक इतनी ज़्यादा गर्मी रही, एक सिंगल क्लाउड भी उनको नहीं था। The mountain felt very sad because it was unable to see the clouds. माउंटेन्स को तो बड़ा बुरा लग रहा था, दुखी भी थे क्योंकि उनको कोई भी क्लाउड्स नहीं दिख रहा था। Finally, when it couldn't bear being lonely any longer, it asked the great wide sky, "Why don't you let the little clouds run and play in your big bright blue body?" फिर उनको एकदम से वो जब उनसे सहन नहीं हुआ माउंटेन से तो उन्होंने स्काई से बोला कि तुम इतना बड़ा तुम्हारा स्काई तुम इन क्लाउड्स को इधर रन क्यों और खेलने क्यों नहीं देते हो अपनी, तुम्हारे पास तो बहुत बड़ा स्पेस है। The sky replied, "All my children have gone to their uncle's kingdom. In the kingdom, people are struggling with a water shortage. So they will not return until the plains there become green and fertile." उसने कहा कि मेरे जितने भी बच्चे हैं वो अपने अंकल के किंगडम महल में गए हुए हैं क्योंकि वहां पर पानी की दिक्कत हो रही है, वहां पर बहुत लोग स्ट्रगल कर रहे हैं वाटर शॉर्टेज से। तो जब तक वो प्रॉब्लम को नहीं ठीक कर देते, वहां पे लैंड को फर्टाइल नहीं कर देते तो वो नहीं वापस आएंगे। But I miss them so much, I must go to other kingdom too and meet my friends. The mountain said with a sigh. उसने कहा कि मैं उनको बहुत मिस कर रहा हूँ तो मुझे दूसरे किंगडम में जाना पड़ेगा उनको मिलने के लिए। The sky said firmly, "You are a mountain and mountains are very heavy. You can't fly like the clouds. Mountains always stay in the same place where they are." अब स्काई ने कहा कि तुम तो माउंटेन हो और तुम तो इतने बड़े हो, तुम जमीन से लगे हुए हो, तुम तो कहीं उड़ के भी नहीं जा सकते, तुम तो हमेशा स्टिक रहोगे जहां पर तुम हो। From that day mountain became sadder. उस दिन के बाद से वो और दुखी हो गया। It thought everyone else moves around and finds exciting new things, but I have to sit still. उसने कहा हर कोई तो चल सकता है, सिर्फ एक मुझे है कि मुझे एक ही जगह पर स्टिक होकर रहना, मैं कहीं नहीं जा सकता। No one wants to be my friend. कोई मेरा फ्रेंड नहीं बनना चाहता। It wailed heartily. वो बहुत रोने लगा। Tears started flowing down the face of the mountain. आंसू आने लगे। This was the first time in its life that it was very sad and cried heartily. तो उसने कहा ये पहला टाइम था लाइफ में, तो वो बहुत उसके लिए बहुत ही सैड था और वो बहुत दिल से रो रहा था। The mountain cried so much that a lot of water flowed down to the plains. तो वो इतना ज़्यादा रोया कि बहुत सारा पानी जो है वो फ्लो होने लगा प्लेन एरियाज में। Dried and cracked soil in the plain below had a sigh of relief and started to drink the water thirstily. अब जब पानी वहां से बहने लगा वो पानी पहुंच गया प्लेन एरियाज में, जिससे क्या हुआ कि वहां की जो सॉइल वगैरह थी वो भी उसे भी एक रिलीफ मिला और लोगों ने वहां अपनी प्यास बुझाई।
Even before the end of the day, the plain was covered with fresh green growth. और दिन के खत्म होने से पहले जो प्लेन एरिया था वो बिल्कुल ही फ्रेश और ग्रीन ग्रोथ से कवर हो गया. द प्लेन बिकेम वेरी हैप्पी एंड थॉट टू थैंक द माउंटेन. अब प्लेन एरिया जो थे वो बहुत ही खुश हो गए, तो उन्होंने कहा कि अब माउंटेन को थैंक कैसे करें. प्लेन कॉल्ड आउट द माउंटेन, ओ माउंटेन हैव अ लुक अपॉन मी. तो उन्होंने उसको आवाज लगाई, ओ माउंटेन मेरे को देखो. थैंक यू फॉर सेविंग मी फ्रॉम सच अ टेरिबल फेट. थैंक यू, उसने उसको थैंक यू बोला कि तुमने मुझे इतनी बड़ी मुसीबत से बचाया. योर वाटर इज सो प्योर दैट इट हैज हील्ड ऑल माई वुंड्स. तुम्हारा जो पानी है वो इतना साफ सुथरा है कि उसने मेरी सारी वुंड्स को ठीक कर दिया. लुक हाउ मच योर वाटर हैज चेंज मी. देखो तुम्हारे वाटर से कितना चेंज आ गया. माउंटेन वॉज सो सरप्राइज टू हियर दिस एज इट स्टॉप क्राइंग. और ये सुन के वो सरप्राइज हुआ और खुश हो गया. अंटिल नाउ नो वन हैड टॉक टू द माउंटेन लाइक दैट. क्योंकि उससे पहले किसी ने ऐसे उससे बात नहीं करी थी. माउंटेन्स आर वेरी हाई and the plains are far below them. So all had forgotten about the existence of the mountain plains. अब mountains तो बहुत ही high और plains उससे बहुत दूर, तो all had forgotten कि उनकी existence के बारे में सब भूल जाते. The mountain looked down and watched in surprise as it saw the flourishing green carpet. अब जब उसने नीचे देखा और वो सरप्राइज हुआ तो सब जगह ग्रास थी, सब ग्रीन कलर के ट्रीज थे. इट लुक्ड वेरी फ्रेश एंड ब्यूटिफुल. हर चीज बहुत ही सुंदर और फ्रेश लग रही थी. द प्लेन लुक्ड सो ब्यूटिफुल दैट द माउंटेन फेल्ट लाइक किसिंग इट. तो प्लेन जो है वो इतना सुंदर लग रहा था कि माउंटेन उसको का मन था कि मैं उसको किस कर लूं. इट वुड टिंगल्ड विद डिलाइट एट द थॉट इट सीम टू mountain that it had got a new friend which could give it happiness and could play with it. It was, और वो खुशी से एकदम हंसने लगा, झूम उठा. उसको ऐसे लग रहा कि दैट माउंटेन इट हैड गॉट उसको एक नया दोस्त मिल गया जिसके उसको जो उसको हैप्पीनेस देगा और उसके साथ खेलेगा. Old wise sky was noticing it and said, now mountain you see that you can find friends anywhere, you just have to notice them. तो वो अब स्काई ने बोला, देखो तुमने नोटिस करा माउंटेन कि फ्रेंड्स तो तुम्हें कहीं पे भी मिल सकते हैं, सिर्फ तुम्हें उन पर एक बार नजर डालनी है. द वर्ल्ड इज सो बिग एंड ब्यूटीफुल दैट यू कैन फाइंड गुड फ्रेंड्स एनीवेयर एंड एनी टाइम. ये जो दुनिया है ये बहुत बड़ी है, तो तुम्हें एक अच्छे दोस्त कहीं पर भी मिल सकते हैं. योर आइज मस्ट बी फ्रेंडली टू सी देम. बस तुम्हारी आंखों में ऐसा होना चाहिए कि तुम फ्रेंडली उनके साथ बिहेव करो. लाइफ इज सो ब्यूटीफुल, डोंट वेस्ट इट वरिंग और क्राइंग. हैप्पीनेस कैन बी फाउंड इवन इन स्मॉल थिंग्स टू. लाइफ तो बहुत बड़ी है और लाइफ बहुत ब्यूटीफुल भी है, तो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए छोटी छोटी चीज़ों का बुरा मान के या उसके लिए रोक कर. वी शुड फाउंड हैप्पीनेस, छोटी चीज़ों में भी खुशियों को ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए. So the moral of the story is a true friend supports you in any trouble. They try every way to keep you happy. अगर कोई सच्चा दोस्त होगा तो वो तुम्हारी मुसीबत में तुम्हारा साथ जरूर देगा. Let's do the exercise. First we will do the tick the correct option. It might have been the highest dash in the whole world, mountain. The mountain's friends were the clouds. The clouds were gone to their uncle's kingdom. The mountain was very sad. The dash looked so beautiful, plains. Now let's do the fill in the blanks with the words given below. There was a great mountain. One hot summer, the sun shone so brightly. In the kingdom, people are dash with the water, people are struggling with a water shortage. Your water is so pure that it has dashed all my wounds. So it has healed. Dash can be found even in small things also. Happiness. Now let's do the match the following. Burst. That is blow up. Laughter. Chuckle. Bright. Shining. Terrible. Horrible. Beautiful. Gorgeous. Now let's do the complete the words. Cloud. Mountain. Hard. Happily. Kingdom
and Fluffy. So I hope you all have understood this chapter. You all can go through it once again, and we will meet in the next video with the next chapter. Till then, bye-bye. Take care. Thank you.